साथियों नमस्कार। एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे मसीहा सिरप। साथियों मसीहा सिरप एक यूनानी पद्धति से बनाई हुई सिरप है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन, मसीहा सिरप है क्या। साथ ही साथ इसके बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे, डोजेस एंड डायरेक्शन फॉर यूजेस की हम बात करेंगे। साथियों मसीहा सिरप यूनानी मेडिसिन यूज्ड और बेनिफिशियरी इन इन्फ्लुएंजा। कहने का मतलब है जिनको बुखार आता है, बुखार ठीक हो जाता है, उसके बाद जो हाथ पैर जोड़ों में दर्द होता है या चिकनगुनिया का बुखार होता है या जिनको मलेरिया हो जाता है, सपोर्टिव मेडिसिन में अगर इसको देते हैं तो तुरंत ठीक कर देता है। या जिनको सर्दी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, नाक बहती रहती है, छींकते छींकते गाल लाल हो जाते हैं, आंखों में पानी हो जाते हैं, आंखें लाल हो जाता है, तो ऐसे केस में मसीहा सिरप को देंगे तुरंत पर्सन ठीक हो जाएगा। एंड प्यूरेर पेरल फीवर, कहने का मतलब है बुखार चढ़ता है और उतरता है, तो ऐसे केस में मसीहा सिरप देंगे तुरंत ठीक हो जाएगा। एंड कोरिजा एंड स्प्लीनोमेगाली, स्प्लीन जिनकी बढ़ जाती है उसमें बहुत अच्छा काम करता है। एंड पायरेक्सिया, बॉडी के एलिवेटेड बढ़े हुए टेम्परेचर को तुरंत डाउन करता है, बुखार को उतारता है। जिनको हेपेटाइटिस हो जाती है या प्रोफाइलेक्टिक हो जाती है, सीवरिंग प्रोफाइलेक्टिक, तो ऐसे केस में सिरप को देंगे तुरंत जो है आराम मिलता है। यूनानी पद्धति से बनाया हुआ साथियों ये देखिए ओएबा इंडिया, ओएबा इंडिया का जो है ये प्रोडक्ट है साथियों, और ये 100% सेफ, 100% यूनानी बेस, कहने का मतलब एक तरह से कह सकते हैं आयुर्वेदिक बेस पे बनाया हुआ है। साथियों जो इसके कंपोजिशन है, इसमें उन्नाव मिला है 48.9 mg, अंजीर इसमें मिला है 48.9, और साथ ही साथ इसमें जो है इम बसलब मिला है 48.9, सेन्ना मिला है 97%। साथ ही साथ इसमें जो है बड़ा वार्त मिला है 23.4%। एंड बनप्सा, बेरी बनप्सा इसके अंदर 48.9 मिला है। एंड अफसान 3, ये साथियों अरबी शब्द है क्योंकि यूनानी दवाई है। गाज मिला है, साथ ही साथ लख मकीर इसके अंदर मिला है, और साथ ही साथ इसमें क्या है जो है खूब कलन इसके अंदर मिला हुआ है। साथ ही साथ गुल बनप्सा इसके अंदर मिला है साथियों। एंड जोफा मिला है, एंड खत्मी इसके अंदर मिली है, और साथ ही साथ इसमें दाल चीनी जिसको हम रबड़ चीनी भी कहते हैं, एंड सपिस्तन इसके अंदर, एंड जार्ज सफ़ेद, कहने का मतलब है शक्कर इसके अंदर मिला है। एंड गिलो मिला है, शक्कर मिला है, गिलो मतलब गिलोय जिसको हम कहते हैं। साथ ही साथ इसमें सत लेमन का जो है एक्सट्रैक्ट मिला है साथियों। तो इस तरह से और भी बहुत सी जड़ी बूटियां मिली हैं साथियों। जब भी परचेज करेंगे यहाँ पे देखेंगे कंपोजिशन दिया है। दीज आर यूनानी पद्धति से बनी हुई है जो है मेडिसिन है, और कंपोजिशन मिले हैं इसमें। साथियों यूजेस और बेनिफिट की बात करेंगे तो इन्फ्लुएंजा, जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया, नजला है, सर्दी है, जुखाम है, खांसी है, कहने का मतलब है सर्दी जुखाम खांसी, और मतलब जकड़ा है, मलेरिया है, मलेरिया की वजह से क्या होता है तिल्ली बढ़ जाती है जिसको स्प्लीन कहते हैं, तो उसमें जो है बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। बुखार ठीक होने के बाद हाथ पैर जोड़ों में दर्द होता है, उसमें बहुत अच्छा जुखाम करता है, और ये हर आयु में जो है उपयोग कर सकते हैं। कहने का मतलब है इन्फ्लुएंजा, मलेरिया, कोल्ड एंड फीवर, कोरिजा एंड स्प्लिनोमेगाली, पायरेक्सिया, हेपेटाइटिस एंड सीवरिंग प्रोफाइलेक्टिक के लिए बहुत अच्छा सिरप है साथियों। डोजेस एंड डायरेक्शन फॉर यूज की बात करेंगे 5 to 15 ml ट्वाइस ए डे। कहने का मतलब है अगर छोटा बच्चा है तो 5 ml, अदरवाइज 5 ml से लेके 15 ml तक जो है एडल्ट पर्सन को देंगे दिन में 2 बार, विद ल्यूक वाटर, गुनगुने पानी के साथ देंगे, या फिर जो है एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन और आयुर्वेदिक डॉक्टर। साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे तो जब भी परचेज करें रीड द लेबल केयरफुल्ली बिफोर यूज एंड डू नॉट फ्रिज, और इसको फ्रिज में नहीं रखना है, रूम टेम्परेचर रखना है। एंड कीप आउट रीच फ्रॉम चिल्ड्रन, बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखें। साथियों बहुत ही अच्छा सिरप है साथियों, ट्रस्टेड है, नेट पे मैंने पढ़ा, काफ़ी डॉक्टर इसकी तारीफ करते हैं साथियों। इसके अंदर कैटलॉग भी है। इस तरह से लिक्विड का कहने का मतलब है शरबत बना हुआ है यूनानी पद्धति से, और इसमें खास बात है साइड इफेक्ट नहीं है किसी तरह से, और तुरंत जो है ये शरीर को आराम देता है।
तो साथियों वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें जरूर बताइएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथियों नमस्कार।